आज हम आपको ड्वालिन 3 रैप्सूल्स के बारे में बताने जाएंगे। ड्वालिन 3 सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाया गया मेडिसिन है। इस मेडिसिन का प्रयोग आप 1 साल से ऊपर के बच्चों में और व्यक्ति में प्रयोग कर सकते हैं। जिस भी व्यक्ति को छाती में घरघराहट हो रही हो और खांसी आ रही हो, बार बार निमोनिया हो, जुखाम हो, इस समस्या में इस मेडिसिन का आप प्रयोग कर सकते हैं। ड्वालिन रैप्सूल्स का प्रयोग आप 1 साल से ऊपर के बच्चों में प्रयोग करना है। इसका प्रयोग आप 1 रैप्सूल सुबह और 1 रैप्सूल शाम को प्रयोग कर सकते हैं।